हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल प्राइमरी ट्रीटमेंट पर। आज हम आपको सर्दी जुकाम खांसी की मेडिसिन बताएंगे। दोस्तों, यह है डेरिफाइलिन 150 mg। यह आप सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम ले सकते हैं। यह है आपकी डेक्सोना, इसको आप सुबह शाम ले सकते हैं। यह है आपका मोक्स 500, अमोक्सिसिलिन 500 mg कैप्सूल एंटीबायोटिक, इसे आप सुबह शाम ले सकते हैं। यह है आपकी विनकोल टैबलेट, इसे भी आप सुबह दोपहर शाम तीनों टाइम ले सकते हैं गर्म पानी के साथ। दोस्तों, किसी भी मेडिसिन के बारे में जानने के लिए, किसी भी बीमारी के जानने के लिए कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।